9 mm की कॉर्क होती है गन के लिए, डबल साउंड वाले। तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, प्लस वीडियो के लिंक के साथ। मतलब कुछ सामग्री चाहिए, जैसे कि ये इसकी पैलेट्स हो गई एयरगन की, और ये इसके कॉर्क हो गए गन के। ये सिंगल साउंड वाले हैं, ये डबल साउंड वाले हैं। अभी मेरे पास बस डबल साउंड वाले कॉर्क अवेलेबल हैं। तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप पे नंबर पे कॉल करके मुझसे मंगा सकते हैं। मेरे पास सारी चीज़ें ये उपलब्ध हैं। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।